इंसानों ने बनाया था और इसके बाद से ही मानो सबके अंदर ऊंची से ऊंची इमारत बनाने की रेस सी लग गई और आज हमने ऐसी बिल्डिंग्स बना ली हैं जिसकी ऊंचाई पहले सोच पाना भी काफी मुश्किल था। लेकिन क्या आसमान की ऊंचाई तक चीजों को बनाना इतना आसान होता है? वेल, आज की वीडियो में हम यही बात जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इंसान कितनी ऊंचाई तक कोई भी चीज बना सकता है। इसे शुरू करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि अभी फिलहाल ऐसी कौन कौन सी बिल्डिंग्स या स्ट्रक्चर्स हैं जिसने इंजीनियरिंग और साइंस के लॉज को सीधे सीधे चुनौती दी है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि गीजा के पिरामिड्स वो पहले ऐसे मॉन्यूमेंट्स थे जिसने सबसे ऊंचे होने का खिताब जीता था, लेकिन उसके रिकॉर्ड को तोड़ते हुए कई सालों बाद 1884 में वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट ने 169 मीटर यानी करीब 555 फीट की ऊंचाई का रिकॉर्ड बनाया था। इसके कुछ ही दिनों बाद इस दुनिया का सबसे ऊंचा झूला इतनी ही हाइट का बनाया गया, तो ऑब्वियसली ये मॉन्यूमेंट अब इस दुनिया का सबसे ऊंची चीज नहीं रह गई थी। अगर सबसे ऊंचे स्टैचू की बात करें तो अभी पिछले हफ्ते तक स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा ने इसकी जगह ले रखी थी, लेकिन 30 अक्टूबर 2018 को ही 182 मीटर ऊंचा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक मूर्ति का उद्घाटन हुआ, जो अब इस दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति बन चुकी है। ये स्टैच्यू इतना ऊंचा है कि अगर कोई इसके ऊपर से कूद जाता है तो उसे धरती पर गिरने में करीब 5 सेकंड से भी ज्यादा का वक्त लग सकता है। लेकिन जिस वक्त रोग आयरन और स्टील की मदद से आईफिल टावर बना था तो उसने इंसानों को उसकी लिमिट बता दी थी। तब इंसानों ने सोचा था कि शायद बस अब इतना ही है, अब इससे ऊंची कोई भी चीज नहीं बनाई जा सकती, क्योंकि आईफिल टावर की ऊंचाई करीब 301 मीटर यानी 988 फीट के आसपास है। खोखली और स्टील के स्ट्रेसेस से बनी ये इमारत नेचर के लॉज को उतना ज्यादा चुनौती नहीं दे रही थी जितनी उसी ऊंचाई की कोई बिल्डिंग दे पाती, क्योंकि यहाँ से आसानी से हवा इसके आर पार जा सकती है। इससे इस पर कोई भी एक्स्ट्रा स्ट्रेस नहीं लग रहा है और ये आराम से खड़ी रहती है। इसके करीब 41 साल बाद यानी 1930 में क्रिसलर बिल्डिंग ने 319 मीटर की ऊंचाई पाकर आईफिल टावर को पीछे छोड़ दिया और दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन गई। लेकिन इसके अगले ही साल 1931 में एम्पायर स्टेट बिल्डिंग ने पूरी दुनिया के इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स को चौंका कर रख दिया। अपने एरोडायनामिक डिजाइन की मदद से ये बिल्डिंग करीब 448 मीटर की ऊंचाई पाने में सफल हुई और एक नया रिकॉर्ड बना दिया। अब दुनिया में 1950 के दौर में कुछ अलग हुआ। लोग अचानक से रेडियो और टीवी टावर्स बनाने लगे और ये टावर्स इतने ऊंचे बनाए जा सकते थे जितनी उस वक्त किसी बिल्डिंग के बारे में सोच पाना भी नामुमकिन था। इस दौर में कोई भी बिल्डिंग कभी भी सबसे ऊंची चीज होने का रिकॉर्ड नहीं बना पाई, क्योंकि वहाँ कोई न कोई ऐसा टावर मौजूद होता था जो इन सबसे काफी ऊंचा होता था। और ऐसा इसलिए हो पाता था क्योंकि ये काफी पतले होते थे। इसी वजह से ऊंचाई पर भी हवा का प्रेशर इन पर इतना ज्यादा फोर्स नहीं लगा पाता था जो इसे हिला सके, क्योंकि इनका सरफेस एरिया भी काफी कम होता था। वार्सो रेडियो मस्ट पिछले कई सालों से इस दुनिया की सबसे ऊंची इंसानों द्वारा बनाई चीज में से एक था। ये इतना ऊंचा था कि इसके नीचे खड़े होकर आप इसके हाईएस्ट पॉइंट को भी नहीं देख सकते थे। करीब 646 मीटर ऊंचा ये टावर 1991 तक सबसे ऊंची चीज का रिकॉर्ड अपने नाम किए हुए था। 1991 में कुछ वर्कर्स इस पर काम कर रहे थे और वायर एक्सचेंज करते वक्त गलती से उन्होंने कुछ ऐसी वायर्स को इस पर इतना ज्यादा टाइट कर दिया कि उसके प्रेशर की वजह से ये टावर बेंड होने लगा और स्टील और आयरन का बना ये टावर देखते ही देखते गिर गया। किसी के पास इस घटना की कोई इमेज या वीडियो नहीं है, लेकिन अगर अंदाजा लगाया जाए तो ये कुछ इस तरह से ही गिरा होगा। इसके बाद साल 2000 के आसपास किसी के दिमाग में एक ऐसा आइडिया आया जिसने कंस्ट्रक्शन के फील्ड में सबको हिला कर रख दिया। जी हाँ, आपने सही सोचा, बुर्ज खलीफा बनाने का आइडिया। जब इस आइडिया को पहली बार इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स के सामने रखा गया तो उन सब की हालत खराब हो गई। उन्होंने सोचा कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। ये बिल्डिंग इतनी ऊंची है कि अगर कोई इंसान इसके ऊपर से कूदेगा तो उसे जमीन पर टच करने में करीब 20 सेकंड का वक्त लगेगा। इमेजिन करो 20 सेकंड तक गिरते रहना। अगर आपको जानना है कि 20 सेकंड कितना होता है तो वीडियो को यहीं पॉज करके अपनी घड़ी या मोबाइल में 20 सेकंड का टाइमर लगाओ और देखो कितनी देर तक वो इंसान इस बिल्डिंग से गिरता ही रहेगा, गिरता ही रहेगा, गिरता ही रहेगा। इंजीनियर्स ने कहा कि ये इतना ऊंचा है कि अगर हम बिल्डिंग बनाने के लिए सीमेंट तैयार भी कर ले और उसे इतनी ऊंचाई तक ले जाने का कोई रास्ता ढूंढ भी लेते हैं तो ये सीमेंट इतनी ऊंचाई तक जाते जाते दुबई की गर्मी की वजह से आधे रास्ते में ही जम जाएगा। लेकिन फिर इसका इलाज ये निकाला गया कि ये सारा काम वो रात के वक्त करेंगे। ये बिल्डिंग इतनी ऊंची है कि आप सूरज को उगते वक्त अगर ग्राउंड फ्लोर से देखते हो
और सुपरफास्ट लिफ्ट लेकर सबसे ऊंचे वाले फ्लोर पर चले जाते हो तो आप दोबारा फिर से उसी नज़ारे को देख पाओगे। इसीलिए रमजान के वक्त बुर्ज खलीफा में रहने वाले टॉप फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर के लोगों में 2 से 3 मिनट का गैप रखा जाता है ताकि सब एक साथ अपना व्रत खोल सकें, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर वाले लोगों के लिए सूरज पहले ही डूब चुका होता है, लेकिन ऊपर के फ्लोर के लोगों के लिए 2 से 3 मिनट तक सबको इंतजार करना पड़ता है, क्योंकि तब तक वहाँ ऊपर सूरज सबको दिख रहा होता है। बुर्ज खलीफा वो बिल्डिंग है जिसे इंसानों ने बनाकर दिखाया, और ये बिल्डिंग सिर्फ इतना बताती है कि इंसानों ने इतनी ऊंचाई तक बिल्डिंग बनाई है। ये नहीं बताती कि इंसान कितनी ऊंचाई तक बिल्डिंग बना सकता है। अब अगर हम इस बिल्डिंग की तुलना माउंट एवरेस्ट से करते हैं तो ये उसके सामने कुछ भी नहीं, लेकिन थ्योरेटिकली, जी हाँ ध्यान से सुनना, थ्योरेटिकली यानी थ्योरी के हिसाब से इंसान जितना ऊंचा स्ट्रक्चर बना सकता है, माउंट एवरेस्ट उसके सामने कुछ भी नहीं है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। और अगर यकीन ना हो तो एक बार 10 सेकंड वापस जाकर वीडियो को देखो और ध्यान से सुनो जो मैंने कहा। हम इससे बहुत ही ऊंची इमारत बना सकते हैं, बट एक सर्टेन लिमिट तक, क्योंकि कुछ ऐसा है जो हमें इतनी ऊंचाई तक जाने से रोक रहा है। थ्योरी के मुताबिक हमारी ऊंचाई तक किसी भी चीज को बनाने का कोई लिमिट नहीं है, लेकिन जैसे जैसे हम किसी चीज की ऊंचाई बढ़ाते जाएंगे उसके बेस यानी नीचे के हिस्से को उतना ही ज्यादा चौड़ा और मजबूत होना पड़ेगा ताकि वो ऊपर के सारे वजन को संभाल पाए। और जैसा कि हमें पता है कि हमारी धरती गोल है, इसलिए हमारे पास एक लिमिट है जिसके बाद हम हमारी बिल्डिंग के बेस को और बड़ा नहीं बना सकते, और यही वजह है कि उस बिल्डिंग की हाइट भी लिमिटेड हो जाती है। हमारे पास मौजूद आज की टेक्नोलॉजी और रिसोर्सेज की मदद से आज हम जो सबसे ऊंची चीज बना सकते हैं उसका नाम है एक्सीड 4000। ये दुनिया की सबसे ऊंची चीज है जिसका ब्लूप्रिंट यानी मैप तैयार हो चुका है। कोई गेस कर सकता है कि इसकी हाइट क्या होगी? अपनी अपनी गेस की हुई ऊंचाई को कमेंट में अभी लिखो। वेल, तैयार होने के बाद इसकी ऊंचाई करीब 4 किलोमीटर तक होगी। जी हाँ, आपने सही सुना, 4 किलोमीटर ऊंचा। इसके सामने बुर्ज खलीफा एक छोटी सी मामूली इमारत सी दिखाई देगी। इतनी ऊंची बिल्डिंग को संभालने के लिए इसके बेस को करीब 6 किलोमीटर तक चौड़ा बनाया जाएगा। ये बिल्डिंग एक मेटल केस जैसे आउटर स्ट्रक्चर में तैयार करी जाएगी, जिसमें करीब एक साथ 10 लाख लोग रह सकते हैं। ये इतना ऊंचा होगा कि जहाँ पर भी ये बनेगा वहाँ पर इसके ऊपर के फ्लोर्स में रहने वाले लोगों को मौसम में होने वाले बदलाव का पता ही नहीं चलेगा। इमेजिन करो यार, क्या सीन होगा। बिल्डिंग के नीचे वाले फ्लोर्स पर बारिश हो रही है और ऊपर धूप निकली हुई है। क्या नज़ारा होगा ना। अच्छा, आप इमेजिन करो हमारा ISS यानी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन धरती से कितनी दूर होगा? इतनी या फिर इतनी? वेल, अगर हम स्पेस से देखें और ये हमारी धरती है तो स्पेस स्टेशन हमारी धरती से कुछ सिर्फ इतनी सी दूरी पर घूमता रहता है। क्यों, चौंक गए? वेल, ऐसा इसलिए पॉसिबल हो पाता है क्योंकि ये धरती के चारों तरफ बहुत ही तेजी से घूमता रहता है। एक्चुअली अगर आप स्पेस स्टेशन में हो तो आप एक दिन में 16 बार सनराइज यानी सूरज को उगते हुए और 16 बार उसे डूबते हुए देख सकते हो, और ऐसा हो पाता है स्पेस स्टेशन की इतनी तेजी से घूमने की वजह से। अब याद है मैंने कहा था कि इंसान थ्योरेटिकली ऐसा कुछ भी बना सकता है जिसके सामने माउंट एवरेस्ट भी कुछ भी नहीं होगा, लेकिन इसके साथ भी ये प्रॉब्लम होगी जैसा मैंने आपको पहले बताया था। इसकी ऊंचाई के साथ साथ इसका वजन नीचे की तरफ लगने वाले फोर्स को भी बढ़ाता जाएगा, लेकिन सिर्फ एक सर्टेन पॉइंट तक। अगर कोई चीज धरती के जियो स्टेशनरी ऑर्बिट तक की हाइट तक पहुंच जाएगा तो उस पर एक नई फोर्स लगना शुरू हो जाएगी, और वो फोर्स है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। जियो स्टेशनरी ऑर्बिट धरती से वो दूरी है जहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट धरती की ग्रेविटी की वजह से अट्रैक्ट होना बंद हो जाता है। अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसके वेट की वजह से लगने वाले फोर्स को बैलेंस करना शुरू कर देगा, जिसकी वजह से ये स्ट्रक्चर एक टेंशन जनरेट करेगा और ये खुद को उसी टेंशन की वजह से स्टेबल करने लगेगा। यानी इसे ऐसे समझो कि हम धागे को एक साइड से पकड़ते हैं, तो ऐसे में क्या वो धागा सीधा खड़ा हो पाएगा? नहीं ना। अगर हम इसे दूसरी दिशा से भी उतना ही फोर्स लगाएं तो वो स्टेबल हो जाएगा। ऐसा ही कुछ यहाँ भी होगा, और इसकी ऊंचाई करीब 35,000 किलोमीटर तक भी हो सकती है। इसी कंस्ट्रक्शन को हम कहते हैं स्पेस एलिवेटर। अब यहाँ दिक्कत की बात यह है कि आज हमारे पास ऐसे स्ट्रॉन्ग और लाइट वेट मटेरियल नहीं है जो इतनी ज्यादा फोर्स को संभाल सके। अब शायद कुछ लोग सोच रहे होंगे कार्बन नैनो ट्यूब्स के बारे में, लेकिन मेरे दोस्त उसके बारे में मत सोचना, वो बहुत महंगा है। बहुत का मतलब बहुत महंगा। वेल, इसके अलावा भी बहुत सी प्रॉब्लम्स और हैं, जैसे हम इसे एस्ट्रॉयड वगैरह से कैसे बचाएंगे।
अब शायद आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे भाई स्पेस एलिवेटर बनाना ही क्यों है। तो भाई आज हमें स्पेस में कुछ भी भेजना हो ना तो वो काफी महंगा पड़ता है और स्पेस एलिवेटर की मदद से हम उतने ही वजन को 1/10 प्राइस में भेज सकते हैं। ये इतना ज्यादा इकोनॉमिकल हो जाएगा कि फिलिप रैगन ने कहा कि जो भी देश इसे सबसे पहले बनाएगा वो स्पेस की लगभग सभी चीजों पर कंट्रोल पा लेगा और पूरी दुनिया उन्हीं के पास आएगी स्पेस में कुछ भी भेजने या वहां से ले आने के लिए। क्या आपने कभी सोचा था कि थ्योरेटिकली ही सही लेकिन इंसान इतना ऊंचा कुछ बना सकता है? आपका क्या सोचना है इसके बारे में नीचे कमेंट करके जरूर बताना। और जिसने वीडियो यहाँ तक देख ली है यार एक लाइक तो बनता है भाई, अगर आप नहीं करोगे तो कौन करेगा। और हाँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक की लिंक है जहाँ जाकर आप मेरे एफबी पेज को लाइक कर सकते हो और मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर भी आपको कुछ न कुछ इंटरेस्टिंग देखने को जरूर मिलता रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं अपनी वीडियो में ऐसे ही ज्ञान बांटता रहता हूँ। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम।